और दोस्तों, खाना सही है कि नहीं? सही से हम बना तो रहे वैसे। सही से बना है ना खाना? हाँ, बहुत टेस्टी खाना है। आज तो मज़ा आ गया। क्यों भाई, मज़ा आ गया ना? हाँ, मज़ा आ गया आज तो। मैं भी फटाफट बना लेती हूँ रोटी। 2-4 रोटी और बना लेंगी सही से। और सब तुम मिल के बनाओ। हाँ, मैं बनाऊंगी। सब मिल के बनाते हैं रोटी। बच्चे फटाफट खाओ, सारे मेहमान चले गए। अब हमें खाना वाना खा के सोना है। फटाफट खाओ।